बहुत समय पहले की बात है। एक गांव में भोला भाला लकड़हारा अपनी पत्नी के साथ रहता था। उसका रोज का काम था जंगल जाना, लकड़ी काटना और बाजार में बेचाना। एक दिन वह हमेशा की तरह जंगल में लकड़ी काट रहा था। अचानक उसकी कुल्हाड़ी एक बहुत ही सुंदर और चमचमाते पेड़ पर पड़ी। तभी पेड़ से आवाज आई, अरे ओ लकड़हारे, जरा धीरे। लकड़हारा चौंका। अरे बाप रे, लगता है आज कान ही बज रहे हैं। उसने इधर उधर देखा, कोई नहीं। फिर से कुल्हाड़ी उठाई। फिर आवाज आई, दया करो, ये पेड़ मत काटो। लकड़हारा बोला, अरे पेड़ बोल रहा है, आज तो सच में कुछ ज्यादा ही हो गया। इतने में अचानक एक परी प्रकट हुई। परी बोली, डरो मत लकड़हारे, मैं इस पेड़ की रक्षक परी हूँ। लकड़हारा चौंका। तू पेड़ सच में बोल रहा था? मैं तो समझा था कि मुझे भूख के कारण ऐसा हो रहा है। परी हंस पड़ी। अगर तुम इस पेड़ को नहीं काटोगे तो मैं तुम्हारी 3 इच्छाएं पूरी करूंगी। लकड़हारा खुश होकर बोला, 3 इच्छाएं? मतलब बिना मेहनत अमीर। वाह, आज तो किस्मत चमक गई। उसने तुरंत ही हाँ कर दी। परी बोली, बताओ, पहली इच्छा क्या है तुम्हारी? लकड़हारा सोच में पड़ गया। इतने में उसकी नजर एक केले के पेड़ पर गई। लकड़हारा बोला, मेरी पहली इच्छा है कि मुझे केला मिल जाए। केला उसके हाथ में आ गया। लकड़हारा खुशी खुशी केला लेकर घर पहुंचा। घर पहुंचते ही पत्नी बोली, इतनी देर कहाँ लग गई तुम्हें? लकड़हारा मुस्कुराते हुए बोला, आज सुनोगी तो दंग रह जाओगी। उसने परी और 3 इच्छाओं की पूरी कहानी सुना दी। पत्नी सुनते ही गुस्से में आग बबूला हो गई। उसने कहा, हाय मोरी मैया, तुम्हें 3 इच्छाएं मिली थी और तुमने पहली इच्छा में केला मांग लिया। लकड़हारा बोला, अरे मुझे भूख लगी थी ना। पत्नी चिल्लाई। तुम्हारे मुंह पर ये केला चिपक जाए। और सच में केला उसके मुंह पर चिपक गया। लकड़हारा घबराया। अरे ये तो सच हो गया। पत्नी डर गई। अरे नहीं, अब दूसरी इच्छा से इसे जल्दी से हटाओ। लकड़हारा बोला, मेरी दूसरी इच्छा है ये केला तुरंत गायब हो जाए। और केला गायब हो गया। पत्नी राहत की सांस लेते हुए बोली, अब ध्यान से मेरी बात सुनो, तीसरी इच्छा में ढेर सारी दौलत मांगना। लकड़हारा बोला, ठीक है, मेरी तीसरी इच्छा है हम दोनों कभी लड़े ही नहीं। परी गायब हो गई और इच्छाएं भी खत्म हो गई। पत्नी सर पकड़कर बैठ गई। अरे भगवान, दौलत मांगनी थी, शांति नहीं। लकड़हारा बोला, कम से कम अब झगड़ा तो नहीं होगा।